الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله وصدق رسوله وأمرنا ولقنا بقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. حاضرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا جمعۃ المبارک اپنی برکتوں کے ساتھ ہمیں سعادتیں، انعامات اور احسانات کے خزانوں تک پہنچنے میں مدد دے رہا ہے، اور آج کی اس گفتگو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو قرآن کریم نے اسوہ حسنہ قرار دیا، بہترین نمونہ. یقیناً اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اللہ نے خاتم النبیین سید الاولین والآخرین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو بہترین نمونہ قرار دیا ہے، اور آپ اعلان نبوت سے لے کر کے وصال شریف تک اور ولادت سے لے کر کے آپ کی حیات طیبہ کے آخری لمحے تک آپ کی زندگی کے کسی پہلو کو دیکھیں تو اس میں نور ہے، اس میں کمال ہے، اس میں کرامت ہے، اس میں بلندی ہے، اس میں خوبصورتی ہے، اس میں حسن عمل ہے، اس میں اعتدال اور توازن ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو اگر بطور باپ دیکھا جائے، اگر بطور بیٹا دیکھا جائے، اگر بطور پوتا دیکھا جائے، اگر بطور فرد خاندان دیکھا جائے، اگر بطور مصلح دیکھا جائے، اگر بطور مبلغ دیکھا جائے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو اگر بطور معاہد دیکھا جائے، آپ کو سالس کے طور پہ دیکھا جائے، آپ کو ایک مذہبی رہنما کے طور پہ دیکھا جائے، بطور تاجر دیکھا جائے، بطور اسٹیٹسمین دیکھا جائے، تو آپ کی ذات اتنی بے مثال ہے کہ زندگی کے ہر پہلو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم زندگی کے ہر شعبے کے ساتھ تعلق رکھنے والے انسان کے لیے عمدہ نمونہ ہیں. اور اس ذات کے لیے قرآن کریم نے جہاں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ فرمایا، وہاں اللہ جل جلالہ وعم نوالہ نے اپنے نبی سے طرز وحی سے جو پہلا کلام کیا، فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، اپنے رب کے نام سے پڑھیے اقرأ بسم ربک الذی خلق، آپ اپنے رب کے نام سے پڑھیے. لفظ اقرأ بتاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے وجود ذی جود کو علم کے ساتھ جوڑ دیا گیا، معرفت کے ساتھ جوڑ دیا گیا، آگہی کے ساتھ جوڑ دیا گیا، شعور کی بہاروں کے ساتھ جوڑ دیا گیا، آگہی کی حکمت بالغہ کے ساتھ جوڑ دیا گیا، اور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو اس نور کا
और उस तदब्बुर का और तफक्कुह का मरकज बना दिया गया जिसका नतीजा कुर्ब इलाही है। अब जो कोई ये चाहता है कि मुझे अल्लाह का कुर्ब मिले, जो कोई ये चाहता है कि मेरे दिल की दुनिया रोशन हो जाए, जो कोई ये चाहता है कि मैं हमेशा की मौत से निकलकर हयात अबदी में आ जाऊं, तो उसका हसीन इंतजाम इत्तिबाए मुहम्मदी में रखा गया है। अगर आप हुजूर की इत्तिबा करें और हुजूर की इत्तिबा करते हुए राह जिहाद में आप कट जाएं, राह वफा में आप इस्तिकामत दिखाते हुए अपनी जान जाने आफरीन के सुपुर्द कर दें, तो कुरान कहता है वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात, राह खुदा में कत्ल होने वालों को मुर्दा न कहो। तो मुझे कहना होगा कि यह कमाल ज़ाते मुस्तफा का है कि जिनको दिल में पुख्ता तरीके के साथ मान करके जिन्होंने मोहब्बतों की मसनद पर हुजूर को बिठाया, हुजूर के इजलाल का नतीजा ये निकला कि उनको फना से निकाल कर बका अता कर दी गई और उनको जवाल से निकाल करके उन्हें इर्तिका अता कर दी गई और उन्हें इम्तिहान से निकाल करके क़यादत अता कर दी गई और उन्हें शक व इर्तियाब से निकाल कर यकीन और कतईयत की तरफ उन्हें वाफर हिस्सा अता कर दिया गया। और यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी का खासा है। तो आपको फरमाया इक़रा, आप पढ़िए, बिस्मे रब्बिक, अपने रब के नाम से। अब यहाँ सोचने के लायक ये बात है कि जिस सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दानाई के बारे में, आपकी आशनाई के बारे में, आपकी इल्मियत के बारे में, आपकी आगही के बारे में आज दुनिया कलाम करती है, कुरान उस जात को कहता है इकरा, और इकरा कह के मकरू यानी जो पढ़ा गया है उसका तायुन नहीं किया। इकरा अमर है, इस अमर का मफूल क्या है कुरान ने इस आयत के अंदर बयान नहीं किया। मुतलक फरमाया इकरा हबीब, सब कुछ पढ़, तहो बाला से पढ़, जेरो बम से पढ़, जमीन और आसमान से पढ़, और किताबें महफूज से पढ़, लोहे रब्बानी से पढ़, मशीयत इलाही से पढ़, गोया जिसके सामने पूरी कायनात एक सफाए मस्तूर की तरह रख दी गई है, वो तेरी निगाह है, और जिसके सामने सारी कायनात की हकीकतें खोल करके रख के उसे कहा गया है सब कुछ तेरे सामने है, अब पढ़ना तेरा काम है, और उस पढ़े हुए से दुनिया को इल्म हासिल होना यह तकदीर इलाही के तौर पर मुकर्रर कर दिया गया है। इक़रा कुल्लमा खलक अल्लाह, हर उस चीज को पढ़ जिसे अल्लाह ने बनाया है, हर उस चीज को पढ़ जिसे खालिक व मालिक कायनात ने मखलूक फरमा दिया है। गोया हुजूर के इल्म से कायनात की किसी चीज को पोशीदा नहीं रखा, हुजूर के मुशाहदा से कायनात की कोई चीज जो है वो गायब नहीं रही। यहाँ तक के हुजूर के सामने क्या है, हजरत शेख सैयदुल कादिर जिलानी हुजूर गौसे पाक के हफीद अनवर वो क्या फरमाते हैं, वो आप फरमाते हैं वमा मिनहा शुहूरुन औ दुहूरुन तमर्रु व तनकदी इल्ला तआली। फरमाया इल्म मुस्तफा की बात तो क्या है, मैं अब्दुल कादिर हफीद मुस्तफा ये दर्जा रखता हूँ कि जमाने में कोई जमाना ऐसा नहीं गुजरता जो पहले अब्दुल कादिर के पास ना आता हो। अगर सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी की अजमत और रसाई का यह आलम है तो शान मुस्तफा का आलम क्या होगा। एक करा बिस्मे रब्बिक, आप अपने रब के नाम से पढ़िए, अपने रब के नाम से पढ़िए। अब जब रब फरमाया तो रब की इजाफत काफ की तरफ की और काफ खिताब का है, किस रब के नाम से पढ़िए, रब बुक जो आपका रब है। और आयत शरीफ के अल्फाज की दलालत यूं है इक़रा बिस्मे रब्बिक, उस रब के नाम से पढ़िए जो आपका रब है। तो रब ने अपने रब होने को हुजूर की तरफ मंसूब किया, तो जब हुजूर की तरफ मंसूब किया तो इससे माना क्या निकला, माना यह निकला जब मैं अपने रब होने को तुझसे डेडिकेट करता हूं तो इसका मतलब है कि सारी कायनात की क्रिएशन जो है, क्रिएशन ऑफ द एंटायर यूनिवर्स, उसका ऑब्जेक्ट क्या है, उसका मिशन क्या है, उसका कॉज क्या है, उसकी रीजन क्या है, मैंने सारी कायनात को क्यों पैदा किया, का तेरे लिए। तो गोया हुजूर मकसूद कायनात है,
कायनात की तखलीक से जिसकी जात मकसूद है वो जात रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, आपकी जात को मकसूद किया। तो जब कोई शख्स हुजूर से इश्क करता है, जब कोई शख्स हुजूर से मोहब्बत करता है, जब कोई हुजूर की जात से, जब कोई हुजूर की सिफात से, जब कोई हुजूर की तालीमात से, जब कोई हुजूर के निसाब से, जब कोई हुजूर के शमाइल से, जब कोई हुजूर के कमालात से, जब कोई हुजूर के इजाजात से मोहब्बत करता है, तो गोया वो मकसूद आलमीन से मोहब्बत करके पूरी कायनात से अपना एक इल्मी और अपना एतकादी नजरियाती और आईनी रिश्ता उस्तवार कर लेता है। और यही वजह है कि अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब को ये रुतबा अता फरमाया, उनको ये मकाम अता फरमाया कि जो हुजूर की सोहबत में गए, हुजूर की माइयत को जिन्होंने इख्तियार किया, अल्लाह ने उनके दिलों को चुन लिया, अल्लाह ने उनके दिमागों को चुन लिया, अल्लाह ने उनकी तबीयतों को चुन लिया जो हुजूर की माइयत में आके बैठे। और कुरान कहता है कि वलाकिन्नल्लाह ज़य्यनहु फी कुलूबिकुम, अल्लाह ने उसको तुम्हारे दिलों में जीनत अदा की, वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम, अल्लाह ने उसे तुम्हारे दिल में सजा दिया, वकरह इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल उस्यान, अल्लाह ने कुफर को और तमाम बदियों को और तमाम नाफरमानियों को और तमाम बगावतों को मईयत मुस्तफ़ा की वजह से, मजलिस मुस्तफ़ा की वजह से, ताल्लुक मुस्तफ़ा की वजह से तुम्हारे लिए नापसंदीदा बना दिया है। तो गोया आयत का ये हिस्सा बताता है कि हुजूर की मईयत जब किसी को मिलती है तो आज के खुतबा जुमा का जो जिस्त है वो क्या है वो समझिए कि अगर कोई शख्स हुजूर की मईयत पा लेता है, अगर कोई कहता है कि मैं हुजूर की कंपनी में हूँ, कोई ये कहता है कि मैं हुजूर के सर्कल में हूँ, कोई ये कहता है कि मैं सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत क्लोज हूँ, तो कैसे जस्टिफाई होगा कि वो अपनी स्टेटमेंट में वो सच्चा है या झूठा। तो उसकी निशानी ये है कि क्या ये बात कहने के बाद उसकी जिंदगी में बुराइयाँ ख़त्म हो गई कि नहीं, उसकी जुबान से झूठ हट गया कि नहीं, उसके रवैये से धोखा खत्म हो गया कि नहीं, वो हर एक से प्यार करता है कि नहीं, वो हर एक की इज्जत करता है कि नहीं। मेरे आका की ये शान थी कि मेरे आका की बारगाह में अगर दुश्मन भी आ जाता तो आप अपनी चादर बिछा देते थे, अगर आपके रास्ते में कोई कांटे बिछाती, उम्मे जमील जिसके बारे में तफसीर कुर्तबी में आता है कि उम्मे जमील बड़ी बड़ी मालदार औरत थी, गरीब औरत नहीं थी, अबू लहब की बीवी थी, तो ये जाती बड़े बड़े दरख्त खरीद के लाते लाया करती जिसमें लंबे लंबे बड़े बड़े कांटे होते, और देख के लाती कि ऐसा दरख्त खरीदूं जिसका कांटा टूटे नहीं, वो कांटे लाकर हुजूर के रास्ते में बिछाती, और इसके अलावा कांटे खरीदती जिसको अरबी में शौका कहते हैं, कांटे खरीदती और कांटे खरीद करके पूरे राह में बिछा देती। इतनी बात तो सभी बयान करते हैं। अगली बात जो मैं बयान कर रहा हूं ये शायद आपने किसी से न सुनी हो, साहिब तफसीर कुर्तुबी ने लिखा है कि जब वो हुजूर के राह में कांटे बिछा देती तो दुनिया देखती कि हुजूर उन कांटों पर कैसे चलते, जिस तरह कोई बादशाह रेड वेलवेट कारपेट पर चलता है इस तरह हुजूर उन कांटों पर चलते, अल्लाह उनकी उनकी तीखी नोकों को खत्म कर देता और उनको जन्नती बिछौने में तब्दील फरमा देता। तो यानी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहबत और मईयत में आके बुराई नेकी में बदल जाती है। वलाकिन्नल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम, अल्लाह ने तुम्हारे दिल में ईमान को महबूब कर दिया और तुम्हारे दिल में अल्लाह ने ईमान को जीनत वाला बना दिया, वकर्रह इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल उस्यान, जहां हब्बबा इलैकुमुल ईमान है तो इतनी बात किफायत नहीं करती कि आपको ईमान पसंदीदा हो, उसके साथ ये जरूरी है कर रहा इलैकुम अल-कुफ्र वल-फुसूक, जब ईमान को महबूब करना है तो कुफर को, सिर्फ कुफर को नहीं फुसूक, दीन की हर किस्म की मुखालिफत, किसी भी नौइयत की दीन की मुखालिफत, ये फिस्क है, इसको फिस्क कहा जाता है। तो जब आप दीन से मोहब्बत करेंगे तो दीन की मोहब्बत की सच्चाई का ताल्लुक इस बात से है कि वो चीजें जो दीन को निगेट करती हैं, जो दीन के अगेंस्ट हैं, क्या उनको आपने डिसलाइक करना शुरू किया है कि नहीं, वर्बल भी और प्रैक्टिकल भी, जुबानी भी डिसलाइक करें,
और अमली भी डिसलाइक है। जब आप वर्बली और प्रैक्टिकली उन तमाम बुराइयों को और बेदीनियों को और गुमराहियों को डिसलाइक करना शुरू करेंगे तो फिर आपकी जिंदगी बदल जाएगी, आपकी जिंदगी तब्दील हो जाएगी, 180 डिग्री पे आप बदल जाएंगे, फिर आपकी जिंदगी के अंदर पाकी आएगी। ये तो हुजूर की मजलिस वालों का खासा है, यानी ये कैरेक्टरिस्टिक है उन लोगों का जो हुजूर की मजलिस में बैठे, जिनको हुजूर की कंपनी मिली, उनके कैरेक्टरिस्टिक ये हैं कि वलाकिनल्लाह हब्बबा इलैकुम अल-ईमान वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम, अल्लाह ने तुम्हारे लिए ईमान को महबूब बना दिया। अब आप गौर कीजिए, जो लोग कहते हैं ना मईयत का क्या फायदा है, कंपनी ऑफ द फ्रेंड ऑफ अल्लाह, व्हाट गिव्स यू, अल्लाह के वलियों की कंपनी तुम्हें क्या देती है, ये आज बता रही है कि जब कोई शख्स हुजूर की मईयत में आया, हुजूर की मईयत में आने का नतीजा क्या है, वलाकिनल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान, हुजूर की कंपनी में आने का नतीजा यह है कि जैसा ही हुजूर की कंपनी में आए, आपके दिल को अल्लाह ने अपने कब्जे में लेकर आपके दिल को ईमान की मोहब्बत अता कर दी। वलाकिनल्लाह, इसका फायदा अल्लाह है कि अल्लाह ने यह काम किया, यह तुम्हारा अपना काम नहीं है। ईमान खुद से खुद महबूब नहीं हो सकता, खुद से खुद आप कैसे महबूब करेंगे, और अगर खुद से खुद महबूब करेंगे उतना महबूब करेंगे जितना आपका फैसला है, जितना आपका इल्म है, जितना आपका तजर्बा है, जितना आपने देखा है, जितना आप चाहते हैं उतना आप महबूब करेंगे। लेकिन जब कोई हुजूर की मजलिस में पहुंच गया, फरमाया अब तेरी तबीयत पर बात ही नहीं है, अब आना तेरा काम था, तेरे दिल को पूरी मोहब्बत ईमान में डाल देना, यह हमारा काम है। वलाकिनल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान, मजलिस मुस्तफा में आने वाले, हुजूर की मईयत पाने वाले कितना बड़ा फैज ले रहे हैं। और जो हुजूर की उम्मत के औलिया हैं उनकी निशानी क्या है, उनकी निशानी यह है कि जो कुछ हुजूर की बारगाह से मिलता है इनसे भी वही मिलता है, क्योंकि इनको वो डीलरशिप दी गई है, इनको वो एक्रीडिएशन सर्टिफिकेट दिया गया है, इनको वो एफिलिएशन दी गई है। अब ये किसी को अपना नहीं बनाते, ये जिसका भी हाथ पकड़ते हैं कमली वाले के हवाले कर देते हैं, उसके दिल और रूह पर वो आसार मुरतब कर देते हैं जिससे तबीयत के अंदर नूर पैदा हो जाता है, और जो मन में मिजाज में रगबत में फतूर होता है ये उसको काफूर कर देते हैं और उसके अंदर खैर और बरकत भरपूर कर देते हैं और अल्लाह से और उसके रसूल की मोहब्बत से उसे पुरनूर कर देते हैं, मालामाल कर देते हैं। लिहाजा ये तो हुजूर के दीदार वालों के लिए, हुजूर की मजलिस वालों के लिए, हुजूर के हदरा वालों के लिए, हुजूर की मईयत वालों के लिए शान कुरान बयान करता है। अब जो हुजूर का घराना है उसकी क्या शान है, हुजूर के घराने की ये शान है कि हुजूर की मजलिस में आने वालों के लिए फरमाया वाला कि अल्लाह हब्बबा इलैकुम अल-ईमान वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम वकर्रह इलैकुम अल-कुफ्र वल-फुसूक वल-उस्यान, ये हुजूर की मजलिस वालों के लिए कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये वो एवरलास्टिंग इटर्नल गिफ्ट्स हैं उन लोगों के लिए जो हुजूर अलैहिस्सलाम की मजलिस और मईयत का इंतजाम करते हैं और उसका एहतमाम करते हैं और उसकी कोशिश करते हैं। और हुजूर के घर वालों के लिए क्या है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलिल बैत, ऐ हुजूर के घर वालों अल्लाह का तुम्हारे लिए ये इरादा है कि वो तुम्हें पाक कर दे और तुमसे हर पलीदी को दूर करे ऐसे कि जैसे आपको पाक करने का हक होता है। पता ये चला कि जमात मुस्तफा भी पाक है, खानदान मुस्तफा भी पाक है, घर भी पाक है, दर भी पाक है। तो सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत और मजलिस का यही तकाजा है कि हम अपनी जिंदगी से गुनाहों की पलीदी को दूर करें, हम शैतान की मोहब्बत को दूर करें, हम तमाम गुमराहियों के पहलुओं को खत्म करें। और अगर हमारे दिल में गुनाह की नफरत आ गई है, अगर हमारे दिल में नेकी का इश्क आ गया है तो समझ लें हमें हुजूर की मईयत मिल गई है, हमारी रूह उस बारगाह तक पहुंच गई है और हमारी नजरें उस मंजर से टकरा गई हैं और हमारा दिल उस जात से वाबस्ता हो गया है जिसकी वाबस्तगी को हिदायत से ताबीर किया गया है, जिसके ताल्लुक को निजात की जमानत करार दिया गया है। मैं आज के खुतबा जुमा को इसी पर मौकूफ करता हूं
और इसी पर इसका इन्हिसार कायम करना जरूरी समझता हूं कि जब तक हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा नहीं करेंगे, इत्तिबा का माना क्या है, आपके पीछे चलने का माना क्या है, आपके तरीकों को इख्तियार करना, आपके रवैये को इख्तियार करना, आपके मामूलात को इख्तियार करना, आपकी सदाकत को, दयानत को, अमानत को इख्तियार करना, आपके तर्ज आयात को इख्तियार करना, आप अपनी बच्चियों के साथ कैसा सलूक करते थे वो सलूक अपनी जिंदगी में इख्तियार करना, अपनी बीवियों के साथ क्या सलूक करते थे वो सलूक अपने घर वालों के साथ करना। अहादीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी भर अपनी किसी बीवी को डांटा नहीं। किसी बीवी को शाउट नहीं किया, किसी पर हाथ नहीं उठाया और कभी घर में आके हुजूर ने खफगी का इजहार नहीं किया। हम तो दाढ़ी की सुन्नत पे बड़ी जल्दी से जाते हैं, पगड़ी की सुन्नत पे बड़ी जल्दी आते हैं, जुब्बे की सुन्नत पे बड़ी जल्दी आते हैं, नमाज के नवाफिल के जो मसनून तरीके हैं उन पर बड़ी जल्दी जाते हैं। बताइए ये डोमेस्टिक मैटर्स में जो हुजूर की सुन्नत है इस पर कब आएंगे? एक प्रैक्टिकल मुस्लिम होने की जो सुन्नतें हैं उन पर हम कब आएंगे? लिहाजा ये काफी नहीं है कि सिर्फ हम अपने आउटफिट को सुन्नत के मुताबिक कर लें, हमें अपने बिहेवियर को भी सुन्नत के मुताबिक करना है, हमें अपनी पसंद को भी सुन्नत के मुताबिक करना है, अपने बच्चों को भी बताना है। बतौर बाप हम अपने बच्चे को कहते हैं बेटा उठ के नमाज पढ़ो और खुद टीवी देख रहे हैं, नमाज के वक्त में नमाज नहीं पढ़ते, रमजान के रोजों में रोजे नहीं रखते और माल होने के बावजूद हज बैतुल्ला नहीं करते और वाजिब होने के बावजूद ज़कात नहीं देते और जब मस्जिदों में जाते हैं दुनिया जहान के कामों के लिए हमारा $100 से नीचे नोट नहीं निकलता, लेकिन जब अल्लाह के दीन के लिए हमें कोई चैरिटी करनी पड़ जाए तो हमारी कोशिश होती है कि $1 निकले या कोई सेंट्स निकले या कोई $5 का नोट या बड़े से बड़ा $10 का नोट हम निकालने की कोशिश करते हैं। ये दिल में दुनिया है, ये दुनिया है, दुनिया ये दुनिया है जिसने दिल को ग्रैब कर लिया है, जिसने दिल पे कंट्रोल कर लिया है। अब दुनिया से दिल आजाद कराने का क्या तरीका है? हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उस्मान गनी, हजरत अब्दुल रहमान इब्न औफ और औरतों में सैयदा खदीजतुल कुबरा, जिन्होंने अपना तन मन धन अल्लाह के दीन पे कुर्बान कर दिया, जिन्होंने अपना माल और दौलत अल्लाह के दीन पे कुर्बान कर दिया, जिन्होंने अपना जाहिर और बातिन अल्लाह के दीन पे निसार कर दिया। ये है दीन से मोहब्बत, इसे दीन से मोहब्बत कहा जाता है कि जब आपको आपके मालिक का नाम याद आए सुनाई दे तो आपका अपना तो कुछ नहीं है, वमिन मा रज़क़नाहुम हूं युन्फिकून, दिया हमने था हमारे ही नाम पे आपने दे दिया, वमिन मा रज़क़नाहुम वी गेव यू, व्हाटएवर यू आर गिविंग इन द चैरिटी यू आर नॉट गिविंग फ्रॉम योर पॉकेट, यू आर गिविंग फ्रॉम दैट वेल्थ विच वी गिफ्टेड यू विच वी गेव यू ऑलरेडी, हमने तुम्हें दिया था, हमने वो तुम्हें अवार्ड किया था, उसमें से ही तुमने देना है। और अगर तुम ऐसा कर गुजरो तो हम कितने खुश होते हैं और तुम्हें कितना रिवार्ड देते हैं, 10 दुनिया में 70 आखिरत में अदा करते हैं। वो एक किस्सा आता है सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का, मौलाना रूम ने इसको मसनवी शरीफ में लिखा है, फरमाया एक शख्स था बड़ा तंगदस्त था, उसकी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई, उसने अर्ज की कि जनाब मेरा रिज्क बड़ा तंग है कुछ दुआ कीजिए, तो आपने हुजूर इलाही में दुआ की। तो एक दो दिन बाद फिर वो आया और उसने कहा जनाब अगर मेहरबानी फरमाएं तो अल्लाह के हुजूर अर्ज करें कि जितना मेरी पूरी लाइफ का रिस्क है वो एक ही दफा मुझे दे दें, बस एक ही दफा दे के खत्म करें। आपने हाथ उठाए और दुआ किया अल्लाह इसकी सारी जिंदगी का रिस्क इसे अदा कर दो, सारा रिस्क इकट्ठा आ गया। तो अब चंद दिन बाद आपने देखा कि वो जो उसके रिस्क का आसमान में दरवाजा था वो बंद नहीं हुआ, उससे फिर रिस्क आ रहा है, उसी बंदे का रिस्क आ रहा है। आपने अल्लाह से पूछा, अल्लाह करीम ये क्या मामला है? फरमाया ये बंदा बड़ा तेज है, इसने अपना सारा इकट्ठा रिस्क लेकर मेरे नाम पे तकसीम कर दिया है, अब मैं उसका रिवार्ड उसे अदा कर रहा हूं कई गुना ज्यादा। तो पता ये चला कि जब बंदा उलमा से मोहब्बत करता है, औलिया से मोहब्बत करता है, अल्लाह की राह में अपना माल लगाता है, अपने पैसों को अच्छे रास्ते पर लगाता है। देखिए
आपका पैसा, हर एक चाहता है कि मेरा पैसा बचे, मेरा पैसा जाया ना हो, तो पैसा बचाने का क्या तरीका है? पैसा बचाने का तरीका है कुरान पे पैसा लगाएं, हदीस पे पैसा लगाएं, भूखे को खाना खिलाने पे पैसा लगाएं, नंगे को कपड़ा पहनाने पे पैसा लगाएं, गुमराह को हिदायत देने पे पैसा लगाएं, इल्मे कुरान आम करने पे पैसा लगाएं, इल्मे हदीस आम करने पे पैसा लगाएं, मुस्तहिक की मदद करने पे पैसा लगाएं। और ये नहीं कि आपको कहना पड़े, आप खुद देखें, आप लोग अकल रखते हैं, समझ रखते हैं, नजर रखते हैं, तो अल्लाह के दीन पर आप अपना पैसा लगाएं, आप अपना वक्त लगाएं, आप अपनी मोहब्बत लगाएं, आप अपना इखलास लगाएं, आप अपना वक्त लगाएं, उसका रिवार्ड जो है आपको यहां भी और कयामत में भी आपको इतना मिलेगा कि आप शुमार नहीं कर सकते, कैलकुलेटर पे उसका हिसाब नहीं कर सकते। लिहाजा अच्छे लोग वही हैं, कामयाब लोग वही हैं कि जिनकी जिंदगी में नेकी का गलबा होता है, नेकों से मोहब्बत होती है, खैर और हिदायत की तरफ वो मुतवज्जे होते हैं और वो इस पर अपनी जिंदगी को लगा देते हैं, और फिर उनकी जिंदगी में हजरत खुदैजत कुबरा जैसा ईसार पैदा हो जाता है, उनकी जिंदगी में हजरत अबू बकर सिद्दीक जैसा ईसार पैदा हो जाता है। माशाल्लाह आपकी ये मस्जिद कलीमुल्ला बहुत खूबसूरत मस्जिद है, और मैं इससे पहले भी कई दफ़ा आया, और कोरोना का बीच में जो ड्यूरेशन गुजरा जिसने एक बहुत गैप डाला, उसके बाद तकरीबन 2 साल बाद दोबारा फिर अमेरिका आया और आप लोगों से मुलाकात हुई। मैं आपको मुबारक देता हूँ, इतनी खूबसूरत मस्जिद, वेल मेंटेन्ड मस्जिद, ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ने आपके दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा फरमाई है, अल्लाह ने आपको अपने दीन की रहमत अता की है। तो जो लोग मस्जिदें आबाद करते हैं, जो लोग मस्जिदों को मेंटेन करते हैं और अपना पैसा मस्जिदों पर लगाते हैं और उलमाए रब्बानी पर लगाते हैं, मशायखे हक्कानी पर लगाते हैं, सादाते किराम पर लगाते हैं, और ये देखें आप अगर उलमा की, सादात की, मशायख की खिदमत करते हैं तो वो कोई इसके मोहताज नहीं है। इससे आपकी लॉयल्टी प्रूफ होती है कि आप उन लोगों को ताकत देकर दर हकीकत आप दीन को मजबूत कर रहे हैं, दीन की आवाज को मजबूत कर रहे हैं, दीन के पैगाम को मजबूत कर रहे हैं, दीन की बात को आम कर रहे हैं। तो इतने अरसे बाद आकर भी मुझे यहाँ कलीमुल्ला मस्जिद में बहुत खुशी हुई कि आपने इस मस्जिद से अपनी मोहब्बत का इजहार किया है, इस मस्जिद को मेंटेन किया है, वेल मेंटेन्ड है, यहाँ पे कुरान की हदीस की बात आप तक पहुँचाई जा रही है, और माशाल्लाह मस्जिद के बानी बुजुर्ग मोहतरम क्या इसमें करानी